नमस्कार, आप देख रहे हैं जनसत्ता.com। भारत के पूर्वोत्तर क्षेत्र और उसके साथ जुड़ने वाले बांग्लादेशी जिलों में मंगलवार दोपहर 5.7 की तीव्रता के भूकंप के झटके महसूस किए गए। यह भूकंप दोपहर 2:39 पर आया और इसका केंद्र त्रिपुरा के ढलाई जिले के पास था, जो कि मिजोरम और बांग्लादेश के चटगांव हिल ट्रैक्स के करीब था। त्रिपुरा और इसकी राजधानी अगरतला में इसके काफी तेज झटके महसूस किए गए। रिपोर्ट्स के मुताबिक मेघालय, मणिपुर, मिजोरम और दक्षिणी असम में भी भूकंप के झटके महसूस किए गए। हालांकि किसी भी तरह के जान माल के नुकसान की सूचना नहीं मिली है। भूकंप के वक्त लोग डर गए और अपने घरों से बाहर निकलकर खुली जगह पर चले गए। ठीक एक साल पहले 4 जनवरी 2016 को मणिपुर के तामेंगलांग जिले में 6.7 तीव्रता का भूकंप आया था। इस भूकंप में 7 लोगों की मौत हुई थी और 100 से ज्यादा घरों को नुकसान पहुंचा था। अब तक के लिए इतना ही। देश और दुनिया की और अधिक खबरों के लिए देखते रहिए जनसत्ता.com।